سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت صدق الله العظيم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم कैसे कैसे घर हो जाए मौत ने खेल कितनों के बिगाड़े मौत ने क्या क्या बिछाड़े मौत ने सरोपद कब्र में उतारे मौत ने एक दिन मरना है आखिर मरे हैं कर ले जो करना है आखिर मौत है यहाँ से तुझको जाना एक दिन अब ना गफलत में गवाना एक दिन कब्र में हो ठिकाना एक दिन मो खुदा को है दिखाना एक दिन एक दिन मरना है आखिर मौत है कर ले जो करना है आखिर मौत है सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ سَلَامٌ محبت ذوق شوق کی تدبیر آپ کے نام داس سنن کی ذات درود پاک اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سلام عليكم بزرگوں اور عزیز ساتھیوں آج بھی مختصر وقت کے اندر ارادہ ہے کہ آخرت کے متعلق کچھ گفتگو کی جائے دعا کرو کہ خالق کائنات حضرت مولانا سید محمد شاہ صاحب کی اہلیہ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے اور انہوں کی کمیاں نو کوتاہیاں نو معاف فرمائے اور انہوں کی نیکیاں نو قبول فرما کے جنت فیصلہ فرما دے اس حال سوال کی محفل بھی ہے کہ اس اندر جتنا آسان زیادہ سے زیادہ سبحان اللہ ماشاء اللہ اس طرح کوئی ایت آئے نال برسوں تو اس دا سوال بھی یقیناً مرحوما نے پہنچ سی اور اس دے سر کے اللہ مرحوما دے درجات نو بلند فرما سن اس دنیا نو چھوڑ کے اس رستے تے روانہ ہونا ہے جس ٹائم انسان دی روح قبض ہوندی ہے فرشتہ آ کے روح قبض کرنے شروع کردا ہے او دی روح قبض ہوندی ہے رون والے اپنا رون دا سلسلہ شروع کردے نے فرشتہ ایک کونے تے کھڑا ہو کے آواز دیندا ہے اس میت رون والے ہو ہجے تک تواڈے جو جتنے زندہ نے جتنے زندہ بیٹھے ہو اتنے مدمان نے لکھیا ہے کہ اگر اس فرشتے دی آواز بندے سن لویں تو انہاں نو اپنا رون دا سارا کر دیں ہر کسی نے اپنی اپنی آخرت کی فکر پی جائے فرمایا القیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت عقل مند بندہ ہوئے جڑا مرن تو پہلے پہلے اس مرن کی تیاری کر لے قبر جان تو پہلے پہلے قبر جان واسطے تیاری کر لے ایک بار بلول درار رحمت اللہ علیہ بادشاہ کے دربار کے اندر چلے گئے بادشاہ نے بلول درار رحمت اللہ علیہ نے فرمایا بلول اے چھڑی میرے ہاتھ کے اندر یہ چھڑی لے لو دنیا کے اندر جڑا تانوں سب تو زیادہ بے وقوف آدمی نظر آوے چھڑی اونوں دے کے آ گئے بلول درار رحمت اللہ علیہ نے چھڑی اپنے کول سنبھال کے رکھی کچھ دن گزرے کہ وہ جڑا بادشاہ ہارون رشید بیمار ہویا تو بلول درار رحمت اللہ علیہ چلدے چلدے تیمارداری واسطے جدو گئے تو پوچھتے نے بادشاہ سلامت جدے اس دنیا تو کسی دوسرے ملک دے اندر سفر ہوندا ہی تو سودے واسطے سامان تیار کر دیا ہو کہ کوئی نہیں کر دیا فرمایا میرا تو مہینہ مہینہ پہلے سفر تیار ہونا شروع ہو جاندا ہے سفر دی تیاری شروع ہو جاندی ہے تے میں جدو تک مکمل تیاری نہیں ہوندی ہے مودے تک سفر نہیں کرنا فرمایا اچھا بادشاہ جدو ایک مقام تو دوسرے مقام تے جانا ہوئے تے مہینہ پہلے تیاری شروع ہو جاندی ہے ہن تیرا آخری ٹائم آ گیا ہے ہن تو ایسے سفر تے روانہ ہونا ہے جس سفر تے پہلے تو کدے نہیں گیا او سانس بھی نہیں ملے دنیا دے اندر ایک ملک تے جانا ہے تینو معلوم ہو جانا ہے کہ کس طرح میں سفر کرنا ہے کس طرح دے واسطے سامان تیار کرنا ہے اس واسطے تو اس سفر تے پہلے کدے بھی نہیں گیا اس واسطے تو کتنی تیاری کیتی ہے بادشاہ کہندا ہے اس واسطے تو میں کچھ تیاری نہیں کیتی میرے واسطے کوئی میرے کول ایسا کوئی سامان بھی کوئی نہیں جڑا میں اس سفر تے رہ کے جاواں بلول درار رحمت اللہ علیہ نے چھڑی کٹی اس بادشاہ نے دے دیتی بادشاہ سلامت مہینہ دا سفر ہوئے سال دا سفر ہوئے تیرا مہینہ مہینہ پہلے سفر تیار ہونا بننا شروع ہو جاوے آج اس سفر تے روانہ ہو رہی ہیں جس تو کدے تو واپس نہیں آونا جڑا پوری زندگی دا سفر ہے ہمیشہ ہمیشہ دا سفر ہے بادشاہ تو اس وقت بالکل تیاری نہیں کیتی مینوں تو تاڈے تو زیادہ کوئی بے وقوف نظر نہیں آیا یاد اس چھڑی تے تسیں زیادہ مستحق ہو چھڑی اپنے کول رکھ لو اس واسطے میرے دوستو بزرگو
अकलमंद बंदा ओरे जड़ा इस रस्ते ते जाण तो पहले पहले इस रस्ते दी तैयारी कर लगा। जिस बंदे दी आखरत अच्छी बन गई, कब्र अच्छी बन गई, और इस दुनिया दे अंदर रहना भी फायदेमंद हो जासी ते आखरत दी जिंदगी भी फायदेमंद हो जासी। एक अल्लाह वाले फरमांदे ने इदा मिलता इलल कुबूर जनाज़तुन फालम बि अल्लाक बादा महमूलों। अल्लाह वाले फरमांदे ने जो तू वेखे ना किसे दा जनाजा गलियां दे विचों गुजरदा पिया है, चार बंदिया ने अपने कंधिया ते चुके गली दे विचों जा रहे ने, आवाज़ां भी बुलंद करते जा रहे ने, टुरदे भी जा रहे ने, मेरे दोस्ता तू दिल दे अंदर यकीन कर लै फालम बि अल्लाक बादा महमूलों। दिल दे अंदर यकीन कर लै अज एदा जनाजा जा रही है ते कलो सजना दा जनाजा वी ना गलिए चो गुजरना है, किते ना होए दुश्मन दा जनाजा गलिए चो गुजरे, तू आखे अल्लाह ते शुक्र मेरा दुश्मन फौत हो गया ना ना, अज दुश्मन दा जनाजा उठ रही है ते कलो सजना दा जनाजा वी उठना है, बल्कि किसे दे यतीम बच्चा नु वेख के खुशी दा इजहार ना करे, की मालूम जबारे कहारे के तेरी अदास रब नो पसंद ना आवे, चंद दिन गुजरे तेरे छोटे छोटे मासूम बच्चे भी गलियां दे अंदर यतीम फिर दे उमड़। इस वास्ते दोस्ता आखरत जान तो पहले पहले हरम तो पहले पहले इस रस्ते की तैयारी कर लगी है, जिस रस्ते ते पहले असा कदे नहीं गए, जिस रस्ते तो वहां से कदे भी नहीं आए, जिस मुल्क के अंदर चले जावी है आखिर एक न एक दिन यकीन है असि वापस अपने मुल्क अपने देश के अंदर जावे, लेकिन मौत कैसा पंछी है जिस टाइम आ जावे ते कदे एक मिनट सेकंड की मोहलत नहीं देता, फरमाया ही राजा अजलहुम ला यस्तग़फिरूना सातों यस्तक़दिमूना, मौत फरिश्ता आ जावे एक मिनट सेकंड ना आगे हो सकता है ना पीछे हो सकता है, जेड़ा मौत है टाइम करारे उस टाइम या हर एक ने जावना है, मियां आंधी ते तरतीब है, पहले परदादा दी पैदाइश होंदी है, फिर ओदे विचों दादा दी पैदाइश होंदी है, फिर बेटे दी पैदाइश होंदी है, लेकिन मेरे दोस्त जानदा कोई वक्त मुकर्रर कोई नहीं, बुढ़ा बंदा है बीमार है चार भाई दे नाल लगवाए सारे दुआवां पे करदे ने अल्लाह ये तकलीफ है दे कुल बर्दाश्त नहीं हो रही है, अल्लाह ने तो अपने कोल बुला लवे चंगी गल है, लेकिन बुढ़ा बीमार जवान आदमी गले दे अंदर हार पा के बरात लेके चले आए, रस्ते दे अंदर एक्सीडेंट हो रही है वही बरात जनाजे दी शक्ल दे अंदर तब्दील हो गई। इस वक्त दोस्ता आंदा टाइम ते के पहले परदादा वे दादा फिर अब फिर बेटे दी पैदाइश होंदी है, लेकिन जान दा कोई वक्त मुकर्रर कोई नहीं, बड़ा दादा मौजूद पोता पहले जा रही है, बड़े बड़े हजरात मौजूद ने छोटे मासूम बच्चा दा जनाजा उठ रही है, ये मौत ऐसा पंछी है जेड़ा ए नहीं वेखदा मैं इस मासूम बच्चे दी जिंदगी लेके चलना, इस मासूम बच्चे दी रूह परवाज कर रहा है, एदी अम्मा दे दिल ते की गुजरेगे, एदे अबू दे दिल ते की गुजरेगे, मौत ऐसा तेरा पंछी है जिस टाइम भी आ जावे नहीं वेखदा, ए भाइयां नु भाई तू जुदा करके रख देंदा है, ए मियां बीवी नु खावन तू जुदा करके रख देंदी है, ए ओ मौत है जेड़े महला नु खत्म कर देंदी है, ए ओ मौत है जेड़े जिंदगी दे ताल्लुक खत्म कर देंदी है, ए मौत ऐसी बेरहम है जेड़ा नबियां नु छोड़े ना नबियां नु छोड़े, ए
तोड़े जो खातिर अल्लाह ने जमीन बनाया रे आसमान बनाए ने तेरा ते मेरा वजूद बने आए अगर अल्लाह ने इन्हों बनाया ना होता ये जमीन न बननी ये आसमान न बनने ये दुनिया की रौनक सानू नजर ना आने ये देखना मौत जो वक्त आया है अल्लाह के नबी अपनी आराम गाह के अंदर तशरीफ फरमाने बेहोशी की कैफियत दरवाजे पे दस्तक आई है फरमाया बेटी जान दरवाजे पे आने वाला कौन है फरमाया को पता नहीं कोई रागी होएगा या सहाबी होएगा फिर बेहोशी की कैफियत हुई है थोड़ी देर तो बाद फिर दरवाजे पे आई दस्तक आई है फरमाया जा बेटी दरवाजे पे दस्तक देने वाला कौन है फरमाया को पता नहीं कोई राबी होएगा या सहाबी होएगा लेकिन मेरे अबू ते आराम कर देने मेरे अबू का आखिरी वेला है ना फरमाया बेटी मेरे सीने ना लग जाए आखिरी मुलाकात कर लाए अज दरवाजे पे कोई राबी नहीं आया कोई सहाबी नहीं आया अज दरवाजे आर वाला मलक मौत है किसी के घर जाने इजाजत नहीं तलब करता बेटी फातिमा मोहम्मद मकाम से मरतबा है जरा बार बार इजाजत पिया मंगता है फरमाया बेटी जाना दरवाजे ते अज दरवाजे ते मलक उल मौत आया जेड़ा मावा तू मासूम बच्चे खो के लै जांदे जेड़ा भाइया तू भाई जुदा करके लै जांदे जेड़ा भैणा तू भाई जुदा करके लै जांदे मेरे सीने न लग जाए आखिरी मुलाकात कर लाए बेटी जाई दिल दा टुकड़ा तेरा भी नहीं कर गई बाला अज करन तो अनु आया बाद कुनिंदा है कबरा ते शहर करा वो जाए मौत पियाला पिलावे सब अज मैंने पिलावने आखिरी मुलाकात कर लाए दरवाजे पे कोई राबी नहीं आया कोई साबी नहीं आया अज दरवाजे पे मलक मौत आया है अज मेरी कर्ज करन वास्ते आया है इस वास्ते अज अपने अबे दी आखिरी मुलाकात कर लाए आखिरी ज़ियारत कर लाए इस तो बाद कल क़यामत दी आए अपने अब्बा अपनी बेटी दे नाल मुलाकात होगी इज़राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम नूं इजाजत मिल गई अंदर आ गया फरमाया अल्लाह की तरफ तैयार है अगर दुनिया ते रहना चाहते हो दुनिया ते रह लो अगर अल्लाह दे नाल मुलाकात दा शौक रख दे अल्लाह तुहाडे नाल मुलाकात दा शौक रखदा है फरमाया इज़राइल अल्लाह दे नाल मुलाकात दा शौक ते मैनू भी है पर जा पहले दरवाजा पहले अल्लाह को जा मेरी उम्मत की करेगा फरमा उम्मत मेरे सोने दी होवे कल्ला मैं छोड़ देवा ये गल बनदी नहीं उम्मत तुहाडी होवे सकदा फरमाया वे कर लै एक छोटी चीची रखी है मेरे महबूब अलैहि सलातु वसलाम यकदम तड़प गया फरमाया इज़राइल अल्लाह की मेरे सोने नु तकलीफ किया दोबारा मेरी उम्मत की करेगा चलेगा अल्लाह तेरा नबी पूछ रहा है मेरी उम्मत की करेगा फरमाया उम्मत तुहाडी होवे कल्ला छोड़ देवा गल बननी नहीं वापस आ गए सोने आए अल्लाह ने फरमाया तुहाडी उम्मत नु कल्ला नहीं छोड़ागा कना नहीं छोड़ागा फरमाया मैनू ते अल्लाह ने हुक्म दिता है मेरे सोने नबी नु तकलीफ ना आवे अच्छा अच्छा इज़राइल ठहर जा अल्लाह ने हुक्म दिता है मैनू तकलीफ ना आवे फिर भी मैनू इतनी तकलीफा महसूस हो रही ने इज़राइल अज एक सौदा कर लै केड़ा अज तू लैके क़यामत तक जितनी मेरी उम्मत नू तकलीफ देनी है मैं मुहम्मद सीना दे रही मैं मुहम्मद सीने ते रख ला फरमाया
अलकई सुमंदा नफ्सो वामी लाली माबा दल मौत अकल मंद हो बंदे जेड़े इस रस्ते ते जान तो पहले पहले इस रस्ते दी तैयारी कर लवे मियां सा दुनिया दे अंदर रे दुनिया दी जिंदगी कमा रहे हैं दुनिया दे अंदर अगर आसा अल्लाह नु राजी करके जिंदगी गुजारेंगे पांच टाइम दी नमाज पढ़ के जिंदगी गुजारेंगे घर दे अंदर जाएंगे अल्लाह दी तरफ फरिश्ते आएंगे जन्नत दिया बारियां खुल जाएंगी इंसान तकली महसूस नहीं होगी इसके बरक्स अगर कोई गुनाहगार बंदा है दुनिया दे अंदर भाइयों का हक खाण वाला वे अपने भैणों का हक खाण वाला वे जो कबर दे अंदर जाएगा कबर दे अंदर दुनिया कबर इस तरह मिल जाएगी जिस तरह कसलियां पर दे अंदर मिलती ने फिर कबर आके की आवाज देगी भूमि जमीन से जितने भी इंसान चल रहे हैं सब तुझा तो मैनू अदावत तेरे नाल है अज तू कबर दे अंदर आए है अज तू मेरा हशर भी देखना है अस दुनिया दे अंदर एक चाहनी है यही इरादा होंदा है मेरा भाई मेरे ते राजी हो जावे मेरे रिश्तेदार राजी हो जावन अल्लाह ते अल्लाह दे महबूब तरीका संभल जाने अल्लाह दे अल्लाह दे महबूब तरीके दे सामने रख के जिंदगी गुजारिए जब इंसान इस दुनिया तो फौत हो जाता है अगर अल्लाह के अल्लाह के मन के जिंदगी गुजारेगा फिर अल्लाह ताला फरिश्ता भेजेगा जब आखिरी वेला होगा एक कुदरती वो वेला होता है कि इंसान दो चीजें बहुत ज्यादा याद आती है एक दिल के अंदर सोच रहा है मेरे छोटे छोटे मासूम बच्चे ने इलादा की बढ़ेगा मैं मदरसा छोड़ के जा रही हूँ जदाद छोड़ के जा रही हूँ इन्ना दा की बनेगा मेरी इतनी जदाद इतनी प्रावटी है दूसरे ए फिकर होंदी है मैं रस्ते ते जा रही हूँ पता नहीं अगे मेरे नाल की सलूक होगा लेकिन फरिश्ते आ गए अल्लाह दी तरफो पैगाम लेके आ गए फरमाया इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु थुम्मा इस्तक़ामू تتنزلوا عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون अल्लाह दे महबूब नु राजी कर दे रही है अल्लाह तखाफो खौफ ना कर वला तहजनो गमगीन ना हो परेशान ना हो वाबशिरो असी जन्नत वलो आया तेनु खुशखबरी सुनाण वास्ते किस चीज दी खुशखबरी बिल जन्नत लती तुम तो आदो उस जन्नत दी खुशखबरी सुनाण वास्ते है जिस जन्नत दा तेरे नाल वादा कीता गया है इस वास्ते अल्लाह दे महबूब बंदे अज परेशान होने की जरूरत नहीं अज असा अल्लाह नु राजी कर लवीए साडी जिंदगी भी अच्छी बन जाएगी कबर दी जिंदगी भी अच्छी बन जाएगी अज अस ये सोचने साडे रिश्तेदार राजी होवन लेकिन जद मौत दा टाइम आएगा रिश्तेदार भी वो कबर तक पहुंचा के वापस आ जाएंगे इंसान की फैश ज्यादा तो ज्यादा दौलत इकट्ठी कर लगा लेकिन जब इंसान कनेक्शन खत्म हो गया मियां जदाद भी छुट्टी कर जाएगी जदाद तेरे कम नहीं आएगी माल तेरे कम नहीं आएगा रिश्तेदार तेरे नाल जानगे कबर तक पहुंचाएंगे चार दिन तेरे वास्ते रो लेंगे अगर तो औलाद नो अच्छी तरबियत देगा अगर औलाद नो कुरान पाक दा हाफिज बनाएगा कबर दे अंदर कुरियासी والقرآن الحكيم بچا زمان تو بڑے گا طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى بچا پیچھے قرآن مجید زیارت
तेरा स्वभाव तेनो पहुंचेगा अगर अच्छी जगह छोड़ के जाएगा अपने हाथ नाल मदरसा तमीर करवा के जाएगा तमीर नहीं करवा सकते कुछ अंदर अपना हिस्सा डाल के जाएगा जब तक कुरान पढ़ता रहेगा जब तक ओदे अंदर कुरान पाक दी तिलावत जारी रहेगी तेरा आखरा तो सरमाया चलता रहेगा। इस वास्ते सारे इरादे करो कम से कम अगर चार सारे भाई इरादे कर लो ना छले इरादे ते भी एक नेकी नेकी मिलती है एक बट बेटे नहाते तो कुरान जरूर बढ़ावांगे। दुनिया की जिंदगी एक न एक दिन खत्म हो जानी है आखरत की जिंदगी कम आवेगी अगर अस आखरत के अंदर आखरत वास्ते अच्छी तैयारी करके जावांगे असानू इस दुनिया के अंदर रहने का भी फायदा हो जाएगा जिस मकसद वास्ते आए हैं वो मकसद भी पूरा हो जाएगा अल्लाह ते अल्लाह का महबूब भी राजी हो जाएगा। साड़ी कोशिश होंगी है रिश्तेदार राजी हो जाए बरादरी राजी हो जाए लेकिन बरादरी ते भी आ कबर तक पहुंचा के वापस आ जाएगी अगे तो ही कम आएगा जिड़ा से अपने हाथों के नाल कमा के जावांगे जिड़ा से अपने हाथों के नाल अपने जिस्म के नाल कमा के जावांगे अगर पांटा दी नमाज पड़ी होगी इस दुनिया के अंदर अल्लाह नु राजी करके जावांगे अल्लाह के महबूब के तरीके से चल के जिंदगी गुजारेंगे मियां साडी दुनिया भी अच्छी बन जाएगी आखिरत जिंदगी भी अच्छी बन जाएगी मियां मौत ओ पंछिए जिहड़ा टाइम पुछदा नहीं है ये वेखना बादशाह ने अपना महल तमीर करवाया है जदों महल तमीर हो गया है मियां अपने सदेज उत्ते जला फरोज़ है घर दरवाजे ते दसा गईए नौकर नूं भेजा जा ना दरवाजे ते दरवाजे ते आण वाला कौन है नौकर चला गया दरवाजे ते एक बाबा सफेद दाढ़ी वाला दरवाजे ते आया है जाके कहता नौकर नौकर आए जा अपने बादशाह ने कह दे अज तेरे दरवाजे पे मलकुल मौत आया है तेरी रूह कब्ज करने वास्ते आया है जब नौकर वापस गया है बादशाह ने कह दे बादशाह सलामत थोड़ा आखिरी टाइम आया है अज आखरत की तैयारी करे ना दरवाजे पे मलकुल मौत आ चुके ने फरमाया बादशाह कहता है जा ना तो सुभाष दोस्त बाबे ने कह दे कोई बहाना ला के उनके दरवाजे पे वापस फेर देना लेकिन की वेखदे मलकुल मौत अखां दे सामने आ चुके ने ओ बादशाह नु कहंदे ने बादशाह मैनु तू आख दे ए नु किसे पाले मैनु वापस कर देवे लेकिन मैं तो तेरा नाला जब अल्लाह दे हुकम होवे फिर एक सेकंड दी भी किसे नु मोहलत नहीं देंदा। फरमाया बादशाह जिस टाइम आ जाना उस टाइम एक सेकंड दी मोहलत भी नहीं देंदा आज तेरा टाइम आ गया है इस वास्ते तेन हम मोहलत नहीं मिलनी कितने वारी वेखण दे अंदर आंदे इंसान बड़ी मेहनत दे नाल बड़ी मशक्कत दे नाल महल नु तमीर करवांदा है लेकिन जदों महल तमीर हो जांदा है इंसान दी रूह परवाज करन दा टाइम आ जांदा है इंसान दी रूह परवाज हो गई है हुण रिश्तेदार कोल आ गए हुण सारे कहंदे ने जल्दी करो ना इहनूं नवाजो इहनूं कफन पाना मियां मैं पुछना क्या हुण थोड़ी देर पहले कोई इहनूं भाई कह रही आई ना कोई इहनूं सर दा ताज कह रही आई कोई इहनूं लखते जिगर थोड़ी देर बाद सारे ही कहते ने जल्दी करो कि तुसी एदे दुश्मन बन गए हो कहते ने नहीं नहीं एदे दुश्मन नहीं बल्कि एदे विचों जिहड़ा असल रोई ओ ते अल्लाह कोल चली गई है इस वास्तना से कबर च पहुंचाण वास्ते एदे हमदर्द बन के आए हैं सारे कहते ने जल्दी करो हुण मैयत नूं नवा दित्ता गया है गुसल करा के कफना दित्ता गया है कफन दे इंतजाम हो गया है हुण जनाजा तैयार है सारे दोस्त भी आ गए सारे रिश्तेदार भी आ गए मियां ओही दोस्त जिहदी खातर असां पूरी जिंदगी गुनाह कीते ने हर पंज मिंट बाद गलियां ते टाइम वेखदे ने गलियां ते टाइम वेख के कहंदे ने जल्दी करो।